I'm just going through the screens. There are multiple people. It's wonderful to see all of you. Some of you have joined. Normally, people call it, you know, the family, Kumbhak family. I call it the Kumbhak gang. Okay. Many of you might have become undercover Kumbhak yogis also in your daily life. Okay, the way you conduct yourself, the way you respond to situations. So, welcome once again. Let me now spot the person who's not very easy to miss. Yeah, there you are. Okay. So, I will stop over here. I'll hand over the session to Swami. Okay. Before we start, because, you know, we put the theme as celebration in the time of fear and anxiety and so on and so forth. 20 of us went to the Kumbh Mela. Okay. We went to the Kumbh Mela. We went in trains, not in isolated cars or whatever. Okay. We went in trains. Yes, we took the necessary precautions, etc. We merged with the crowd. Humne sabke saath wahan par Ganga mein snan bhi kiya. We are back. As far as I know, none of those 20 people have reported ki mujhe khansi hui hai. Okay, none of them. So others could not go because of various reasons, family pressure and maybe their own idea of going out of the house or not. So I thought I'll just share that with you, and because of multiple screens, I'll now have to do a little searching. Just give me a moment, please. Thank you. मैं ऑडिबल आवाज आ रही तो वी वेंट टू द कुंभ सो वी आर डूइंग प्रोग्राम्स ऑन थ्री लेवल्स तीन लेवल पे प्रोग्राम कर रहे हैं वन इज रिवर्सल ऑफ डिजीज disease reversal. The second level is this Purnamashi. Now it has something to do with celebration, not difficulty but celebration. Jeevan mein jiske liye ye jeevan bana, why it has come into existence first of all. So exploring that aspect of celebration. And the third thing, and the third aspect is what we call as adhyatma. Addressing to the very core of your life. Aapke jeevan ke jo mool ayam hai usko address karna. So, to just give you a little hint of what was it, and there are participants here, so I would like the participant to come forward and share. Kaun aa raha hai? What was kum, what did you expect, what happened? Everyone, every participants, all the Kumbh gang, the mentors also went to the Kumbhak, and what was their expectation? What did they experience? Just a little inspiration for every one of you. Corona mein to mar hi rahe na hum log. Mar rahe na hum log.
सो लेट्स डाय, अभी मर जाते हैं. I would like to share something. हाँ, कौन बोल रहा है? यार बोलिए बोलिए. मेरे लिए ये एक्सपीरियंस वंस इन लाइफ टाइम था. कौन बोल रहा है? इनिशिएशन प्रोग्राम जो था वो गजब का था, और कुंभ के मेले में मुझे हर एक ने मना किया कि एट दिस एज when you are crossing 70, you should not go to Kumbh Mela. हर एक ने मुझे मना किया, लेकिन मेरे अंदर एक विश्वास था जो मुझे लग रहा था कि नहीं, अगर मुझे मरना तो कुंभ नहीं, क्यों नहीं मरना. पर स्वामी जी की एक इतनी गजब थी स्ट्रेंथ हमारे साथ थी, जो मुझे लग रहा था कि एक मेरे ऊपर छत्र छाया है जो मुझे हर समय बचाएंगे. और कुंभ मेले में हम लोगों ने बहुत बहुत कुछ पाया जो शब्दों में वर्ण नहीं किया जा सकता, शब्दों में वर्ण नहीं करा जा सकता. हम लोग भीड़ में भी गए, हमने आरती भी करी, और ये शायद कुंभक था जो हमारा रक्षक था और हमको उसने बचाया. हम सब बहुत अच्छे से गए और बहुत अच्छे से लौट के आ गए. हर पल इंजॉय किया हमने. She is not young. Yeah, I'm more than 70. But now, I'm born 17th March 1951. So the way she is speaking, she seems to be young, younger than most of us. There was another, her, I think, sister or sister-in-law. She was equally young, Kiranji. Yeah. Anyone else would like to share? Please unmute yourself, people who went over there. I think my sister will say something. I think it was definitely one of its kind and lifetime experience. And I have attended almost like 6 or 7 kumbhs. This was the best. Guruji ke saath to matlab ki anand hi anand raha. Aur main kehta hu ki bin mange bahut kuch mil gaya. Batana ka fayda nahi hai, lekin bin mange bahut kuch mil gaya. और बहुत ही अच्छा नायाब एक्सपीरियंस रहा, बहुत नायाब एक्सपीरियंस था. इसको मैं बाकी इसको शब्दों में वर्णन नहीं किया जा सकता. नवनीत जी का और सारी ऑर्गेनाइजिंग लोगों का सबका बहुत बहुत शुक्रिया. और हर तरीके से बहुत अच्छा, 3 दिन ऐसे लगे कि हमने पता नहीं कितने युग जी लिए उसके अंदर, और आगे भी हम उसको उस एक्सपीरियंस को हमेशा अपने अंदर सजोए रखते हैं, और आगे भी उसी कॉन्फिडेंस से हम आगे वो काम करते रहेंगे. दैट इज मोर इम्पोर्टेंट. गुरुजी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपके दीदार हो गए, बहुत अच्छा लगा. नहीं तो ऐसा लग रहा था कि आपके दीदार काफी टाइम हो गया, 24 दिन क्वारंटाइन के भी 14 दिन हो गए, और आपने दीदार नहीं दिए. इसलिए आप महीने में तो एक बार मिलते मिलते बीच में भी एक बार जरूर मिला करें गुरुजी. बस अब एक वो हो गई है, मतलब मोहब्बत ही हो गई है, बस आप मिलते रहो, दिखते रहो. शेयर कीजिए, शेयर कीजिए, रिक्वेस्ट बाद में. ओके, मैं तो हमेशा से ही बोलता हूँ, शुरू से ही काफी समय पहले बोला है कि कुंभक ने मुझे मेरी जिंदगी से डर गायब कर दिया था बहुत पहले. अगर वो थोड़ा बहुत भी बचा होगा कहीं पे किसी कोने में छुपा हुआ, तो जो हमने वहाँ पे प्रोसेस किए, और बहुत अच्छे पावरफुल प्रोसेस थे. ऐसा नहीं था कि मतलब नॉर्मल जो हम कर रहे हैं वो कर रहे थे. तो I would like to say it has opened up another aspect in me. बाकी लोग बोलते हैं वर्णन नहीं किया जा सकता, but I think it is important that we are able to define it. तभी किसी को पता चलेगा भाई क्या हुआ, अदरवाइज तो पता ही नहीं क्या हुआ. So I would like to say that I've come back with even less fear, I would say, or whatever, absence of complete fear. I've come back even more determined to
you know, do whatever we are doing with even more rigor and more dedication and more, most importantly, enthusiasm. Okay. It doesn't matter if somebody doesn't like it. It doesn't matter if somebody complains. It doesn't matter. And yes, I think the highlight to me personally was, maybe sometime I'll share the picture, was when all of us sat on Har Ki Paidi. A, we were able to do the aarti right on the first step. Okay. Secondly, we did our first practices on Har Ki Paidi in the evening. So all of us, there's a picture where all of us are doing our whatever modules we do on Har Ki Paidi. I think that was amazing. So yeah, and I would like to thank Swami for this, because on my own I may not have ever gone there in my own life. Okay, since he said we need to go, so I think it is another aspect that has been I've been nurturing or has been getting groomed inside me, is that make yourself choiceless. Okay. Throw choices out of your life. Jo karna hai, jiski zarurat hai, wo hi karna hai. So I think I'm speaking on behalf of our editors as well. I'd like to stop over here. If anyone wishes to speak, they can speak. People who went to come. Yeah. Namaskar. I'm myself Meenu Anand. Kumbh ke mele mein jaakar to sach mein dar mera bilkul gayab ho gaya. Aur jab main ja rahi thi to puri family mana kar rahi thi, meri daughter aur sab log mana kar rahe the. Sab log mana kar rahe the, but mujhe aisa laga ki nahi, jana to chahiye, explore to karna chahiye. Aur wahan jaakar jo kuch maine paya, jo initiation mein mujhe mila, और जो प्रोसेसेस हमने किए वो तो आउट ऑफ द वर्ल्ड था, उसके लिए बयान नहीं कर सकते, लेकिन हमने बहुत एंजॉय किया. और आने के बाद घर के लोगों को सबको थोड़ा डर था, हमने फिर भी अपने आप को क्वारंटाइन भी रखा, पर नॉट इवन एक छोटी सी छींक भी नहीं आई हमें. हमें कुंभक ने इतना अच्छा अंदर से पूरा इम्यूनिटी से बिल्ड कर दिया हुआ है. और अभी भी हम सबको आगे यही सबको यही कह रहे हैं कि कुछ भी नहीं है ये कोरोना, ये सिर्फ हमारे फियर ने हमें बढ़ा दिया है इसको. और कुंभक करो और नेचुरल डाइट फॉलो करो, सब अच्छा ही होगा. थैंक यू. पीपल हु आर सेइंग रिग्रेट टू हैव मिस्टेड, नेक्स्ट टाइम प्लीज इन्फॉर्म. आई'd लाइक टू शेयर विद एवरीवन, देयर आर अबाउट 350 प्लस पीपल प्रेजेंट हियर, दैट दिस इज जस्ट वन ऑफ द फर्स्ट यात्रास दैट वी हैव इंट्रोड्यूस्ड. ओके, it just happens to be in this time, but we are going to have more such yatras, not just to Kumbh, maybe also to other live places in India. This includes places like Kedarnath, places in northeast, okay, places in southern India. There are so many live temples over there. And yes, I would like to say that Kailash, okay, not tomorrow, not maybe the next month or so, but that is the aim. So we'll also I would like to say that is my personal ambition now, that we would like to take people to Kailash also. So enough of I think sharing. Let the man Swami take over and kya bolte hain on this moonlit night. Some of you have shared your pictures in the groups also of the full moon, etc. So I'll hand over session back to him. किसी के अगर निकल रहा है अंदर से तो they can share. हाँ, if somebody wishes to speak, please go ahead. किसी के अंदर से अगर निकल रहा है, otherwise. Thank you, Swamiji. Thank you, Navneet sir, for organizing this Kumbh Mela for us. It was an awesome thing to happen to us. It's like thanks for diabetes to take us to Kumbhak and Kumbhak to take us to Kumbh Mela. Thank you very much. And all the team members of Kumbhak Yatra, I miss you all. Miss you all so much. Thank you. Okay, so see, we just stayed there for 3 days. 3 days, including reaching to the destination and coming out of that place. Total 3 days.
and see the kind of connect we feel with each other. Maybe you didn't even try to connect with me. It happened. It just happened. 20 people, 3 days, and suddenly they somehow got together. They somehow connected together. Life is connected, actually. It is us who differentiates, who distinguishes. ये हम हैं जो अपने को life से जुदा करते हैं. Otherwise, ये एक दूसरे से connected है. तो one of the connecting factors now. One of the connecting factors. I'll talk about this today. आज का समय बहुत important है. You know, after the new year, this is the first Purnamashi. जो विक्रम संवत हमारे ट्रेडिशनल न्यू ईयर जो है इंडियन न्यू ईयर के बाद में ये दिस इज द फर्स्ट फुल मून राइट दिस इज द फर्स्ट फुल मून नाउ इफ यू हैव टू क्रिएट लाइफ लाइक दिस ऑल द लाइफ अगर जीवन का निर्माण करना होगा अगर आपको तो हाउ विल यू क्रिएट दिस लाइफ वन बाय वन Can you create it one by one? Can you create it one by one? No, it is not possible. We think in that manner. That is called as logic. उसको हम logic कहते हैं. एक चीज पे ध्यान जाता है, दूसरी बाकी चीजें छूट जाती हैं. If you just focus at one point, you will not know any other thing. This is called as logic. आप एक चीज देख पाएंगे दूसरी चीज नहीं देख पाएंगे आप एक चीज देख पाएंगे अरबों चीज नहीं देख पाएंगे यू विल बी एबल टू सी जस्ट वन थिंग एंड मिलियंस एंड बिलियंस एंड ट्रिलियंस ऑफ थिंग यू विल मिस एंड देन आल्सो वी कॉल आवरसेल्फ एज इंटेलिजेंट बीइंग मजाक नहीं है ये वी कांट इवन सी टू थिंग्स टुगेदर नहीं इजंट इट We can't even see two things together. And we think we are intelligent. Aap do cheeze ek saath dekh ke dikha dijiye. You can't even see two things together. You can only see one thing at a time. And you want to decode life? Aap jeevan ke baare mein janna chahte hain. With this kind of a vision, with this kind of a vision, you want to decode life. And we are doing it also. The peak of foolishness. Peak of foolishness. Kya hum gyani ban jana chahte hain. Hai na? So the whole medical science knows how disease happens. And they can't cure even one. What intelligence. Kya intelligence? Nahi? We think we know everything. We cannot know everything. It is not that it is difficult to know everything. No. It is impossible to know everything. And the more you try to know, the more uncertain you will become in your life. Jitna janna chahenge, utni hi drishti sakri ho jayegi, utna hi aap bhay mein aa jayenge. Because you know you can only see one thing, you can't see other things. Aap to reality jante hai na apne andar, chahe aap dimag se nahi jante. Even if you don't know through your mind, but you know, your life knows what is the reality of you. The more you want to know, the more you will get this knowledge that you don't know anything. And the more you get this knowledge of not knowing anything, it will get you in fear.
ये आपको डर में भय में लेके आएगा। एंजाइटी बढ़ रही है ना कोरोना पीरियड में, जस्ट लुक अराउंड कितना डरा दिया है, कितना भय लेके आ गए हम। सो दिस इज अ कैच ऑफ लाइफ, एक विडंबना है। जितना आप दिमाग चलाएंगे उतने ही परेशान हो जाएंगे। सो द पाथ ऑफ ज्ञान, द पाथ ऑफ ज्ञान लीड्स टू अ स्टेज, एक ऐसी स्थिति में आपको ले जाता है वेयर यू बिकम विक्षिप्त। विक्षिप्त का मतलब आप पागल हो जाते हैं। यू हैव टू ड्रॉप योर माइंड एंड द मोमेंट यू ड्रॉप योर माइंड यू रियलाइज दैट इज हाउ ज्ञान योगा वर्क्स। सो इट इज डिफिकल्ट, वेरी डिफिकल्ट, ऑलमोस्ट लाइक नॉट मेड फॉर एवरीवन, इन मेड फॉर वेरी वेरी फ्यू पीपल। But there is a path which is made for everyone. एक रास्ता ऐसा है जो सबके लिए है। Maybe logically you will not be able to decode, but existentially you will be able to know. शायद अपने दिमाग में आप लाइफ के बारे में सब कुछ नहीं जान पाएंगे, लेकिन जीवन के परिपेक्ष में आप सब कुछ जानते हैं। So for that you will have to create a base, एक आधार बनाना पड़ेगा आपको। कोई भी रास्ते पे चलना चाहते हैं, even if you want to tread the path of life, जीवन में भी चलना चाहते हैं, तो आपको एक बिना आधार के चलना नहीं चाहिए, आगे नहीं चलना चाहिए। बिना आधार के सेलिब्रेशन करेंगे ना तो बहुत परेशानी आती है। यू नो बिना आधार के सेलिब्रेशन क्या होता है, विदाउट अ बेस। व्हाट इज सेलिब्रेशन विदाउट अ बेस? आप एक काम करें, वो जो साकी का जाम है ना, वो 3-4 जाम लगा लें, आपका बेस हिल जाएगा, सेलिब्रेट खूब करेंगे और फिर आने ही वाली है परेशानी। अभी नहीं तो कभी थोड़े टाइम बाद आ जाएगी। इफ यू सेलिब्रेट विदाउट क्रिएटिंग द राइट बेस, यू योर बॉडी योर लाइफ विल बिकम फीबल, कमजोर हो जाएगी आपकी लाइफ, कमजोर हो जाएगी आपकी लाइफ। तो बिना जाने समझे अगर सूर्य को खाने को चलें तो मुंह जल जाएगा नहीं आप ही जल जाएंगे। यही काम किया एक ऐसे शख्स ने, एक ऐसी पर्सनालिटी ने, जिसको इस देश में हम हनुमान के नाम से जानते हैं। गलती कर दी, बेस क्रिएट नहीं किया और सूर्य को खाने के चल दिया। ये हनुमान जयंती है आज, तो उनके टर्म्स में जरा सेलिब्रेशन को समझे, जरा ज्ञान को समझे, क्योंकि लाइफ जब आपको क्रिएट करनी है, जो पहली चीज क्रिएट करनी पड़ती है वो एक ऐसी चीज विच कैन इंटीग्रेट एवरीथिंग टुगेदर, जो हर एक चीज को आपस में जोड़ सके। बुद्धि जोड़ती नहीं है, काटती है, मालूम है आपको बुद्धि नहीं जोड़ती, तोड़ती है। सो जब जीवन को अगर निर्माण करना है तो एक ऐसी चीज की जरूरत पड़ेगी which can integrate everything together, जो आपस में हर चीज को जोड़ दे। And that for a life is called as prana. जीवन के लिए वो क्या है? प्राण, जो सभी आयामों को आपस में जोड़ देता है। प्राण कहाँ है? आपके अंदर है? नहीं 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 नहीं, आपके अंदर है पर आपके बाहर भी। हर मोमेंट अगर उसको आप नहीं खींचेंगे तो आप जिंदा नहीं रह सकते। ये जीवन निर्माण की जो आधार है, जो लाइफ क्रिएटिंग इकोसिस्टम है,
वो अपने साथ में, उसमें बहुत सारे एस्पेक्ट हैं, वो आपस में जुड़ा कैसे हुआ है? वो प्राण के साथ में जुड़ा हुआ है। प्राण इज यूनिवर्सल, यू आर ऑल्सो यूजिंग अ लिटिल पार्ट ऑफ प्राण, एवरीबडी इज यूजिंग दैट अ लिटिल पार्ट ऑफ प्राण, बट प्राण बाय इटसेल्फ इज यूनिवर्सल। When prana manifest itself in a human form, अगर प्राण को manifest होना हो एक इंसान के शरीर में, तो that human form would be Hanuman. अगर प्राण को manifest होना हो, अगर एक इंसान के शरीर में हो वो होके आए, तो वो इंसान का शरीर कैसा हो सकता है? वो हनुमान हो सकता है। सो व्हाट इज हनुमान? ही इज पवन पुत्र। कौन है? पवन का पुत्र है। व्हाट इज बिहाइंड योर ब्रेथ? जो आपकी सांसों के पीछे है वो हनुमान। व्हाट इज बिहाइंड योर ब्रेथ? इट इज प्राण। So just not go about the character, but if you go towards the quality, then it is prana. अगर physicality में किसी को देखते हैं तो आपको समझ नहीं आएगा, मगर गुण में देखेंगे तो समझ में आएगा। भूख क्या एक ही इंसान को लगती है? What is hunger? Does it happen to only one person? Hunger is fundamental aspect of life. Happens to everyone, every possible life. उसको hunger है ही है, चाहे पेड़ पौधा क्यों ना हो। तो अगर एक इंसान को देखेंगे उस कहेंगे इसकी भूख, फिर आप नहीं समझ पा रहे चीजों को। जब आप एक जब हनुमान को आप उनके शरीर के साथ में जोड़ के देख रहे हैं, तब तो आप नहीं समझ पाएंगे उनको। जब उनके गुण के साथ में देखेंगे, गुण को देखेंगे, तब आप समझ पाएंगे। इट इज नॉट जस्ट देयर, इट इज एवरीवेयर। ये दो आंखें ना फिजिकलिटी देखती है, मगर उसके पीछे जाना हो तो तीसरी आंख खोलनी पड़ती है। तो दो आंखों से चीजों को देख के हम बुद्धिमान समझ रहे हैं। आप दो चीज भी नहीं देख सकते एक बारे में, ये बुद्धिमानी नहीं है। जितनी भी बुद्धिमानी कर लीजिए आप बर्बाद कर देंगे लाइफ को। यही तो हो रहा है। भेड़ को राज करने दिया जंगल पे, क्या किया उन्होंने? पूरा जंगल खा लिया। फिरंगियों को राज करने दिया ना आपने दुनिया पे, आप तो उनके गुलाम बन के बैठे, शेर गुलाम बन के बैठे, और भेड़ को राज करने दिया तो पूरी दुनिया बर्बाद कर दी उन्होंने। बर्बाद नहीं कर दी दुनिया, जीने लायक छोड़ा आपको? नहीं छोड़ा। कोरोना से प्रॉब्लम, कोरोना से क्यों मर रहे हैं? क्योंकि वही सोच वापस। दवाई से कोरोना नहीं जाने वाला। आपको एम्पावर करना पड़ेगा। लाइफ कैसे क्रिएट किया, लाइफ कैसे क्रिएट होती है, इसके पीछे के अगर भेद को जानेंगे तब आपको थोड़ा सा सोल्यूशन मिलेगा। वरना तो अगर यही देखते रहे, जैसे कि फिरंगी देखते हैं, जैसे कि मॉडर्न मेडिकल साइंस देखता है, कोई सोल्यूशन नहीं मिलेगा। आप आज नहीं मानो कल मानना पड़ेगा, क्या फर्क पड़ता? आज तो मैं चिल्ला चिल्ला के आपको बोल रहा हूं ऐसे नहीं देखते जीवन को, ऐसे नहीं देखते जीवन को। कल को आपको कोई उपाय तो ढूंढना ही पड़ेगा इससे निकलने का। तो पहली पूर्णमासी लाइफ को इंटीग्रेट करने का मौका, और किसका प्राकट्य होता है? प्राण का प्राकट्य होता है जो इंटीग्रेट करते हैं, हनुमान का प्राकट्य होता है। हनुमान इस एस्पेक्ट को, ये जो आयाम है, ये सब कुछ जानता है, ये सब कुछ जानता है,
आपको मालूम है परम ज्ञानी कहा जाता है हनुमान जी को, मगर फिर भी ज्ञान पे भरोसा नहीं करते वो। किस पे भरोसा करते हैं? राम पे भरोसा करते हैं, ज्ञान पे भरोसा नहीं करते, आधार पे भरोसा करते हैं, राम पे भरोसा करते हैं। कहते हैं बाकी सब ठीक है, सब कुछ जानता हूं मैं, उसके बाद भी भरोसा किस पे है? ज्ञान पे भरोसा नहीं है, राम पे भरोसा है। राम कौन? आधार है। किस चीज के आधार हैं? एक तो आप राम को एक पर्सनालिटी के साथ भी देखते हैं, एक पर्सनालिटी भी है राम, मगर राम का नाम तो राम से पहले है। ये जो राम शब्द है वो तो उनसे पहले है। हाँ, अगर वो किसी पुरुष के रूप में प्राकट्य हो तो वो राम होंगे, ये बात भी सच, मगर राम जो आयाम है ये कनेक्टिंग फैक्टर है, जीवन का कनेक्टिंग फैक्टर जो जोड़ता है आपस में। जहां से ये प्राण निकले, जहां से ये प्राण पैदाइश हुई इसकी, जहां से प्राण की पैदाइश हुई जो कि जीवन को बना के रखे, उस इम्पिटस को, उस ट्रिगर को, उस आधार को राम कहते हैं। जहां से प्राण का उद्भव हुआ, निकला प्राण, वो जो सीट, वहां से प्राण निकला, उसे हम राम कहते हैं। तो आप राम हनुमान को अलग कैसे कर सकते हैं? कर सकते हैं, एक तो प्राण है और दूसरा प्राण का, प्राण की जननी, जहां से प्राण निकल गया है, बना, प्राण की पैदाइश जिससे हुई है वो राम है। और ये लाइफ को कनेक्ट करता है और लाइफ को बना के रखता है, इसीलिए इसको विष्णु आयाम भी कहते हैं। जो जीवन को कुछ समय तक बना के रखता है वो फैक्टर विष्णु कहा जाता है। जिसने इसको जन्म दिया वो ब्रह्म है, जो इसको बना के रखता वो विष्णु है, और जिसको, जो इसको एनिलेट करे, जिसकी वजह से ये खत्म होता जाता है, वो रुद्र है। और इन तीनों का उद्भव शिव से हुआ। अच्छा छोड़, ये सब ज्ञान बात है, ये सब बेकार है। इससे काम नहीं चलता। सेलिब्रेशन के लिए कितना ज्ञान चाहिए ये समझ लीजिए। सेलिब्रेशन के लिए ज्ञान नहीं चाहिए, प्राण चाहिए। बीमार होंगे तो सेलिब्रेशन होगा? नहीं। सेलिब्रेशन के लिए चाहिए क्या? प्राण चाहिए। जिंदा दिली हो तभी तो जियोगे। सेलिब्रेशन के लिए ज्ञान नहीं चाहिए, प्राण चाहिए। ज्ञानी तो बीमार इंसान भी होता है, मगर वो अपने जीवन को सेलिब्रेट नहीं कर पाता। कोई भी ज्ञानी सेलिब्रेट करता अपने लाइफ को? नहीं करता ना, नहीं कर पाता। जो भी सेलिब्रेट किया वो भी सेलिब्रेशन गायब, इतना सोचने लग जाता है। इसीलिए एंजाइटी का समय चल रहा है ना, क्या करना है? ज्ञान प्राप्ति में समय ना गवाएं, क्या पता कल को मर जाएं। सेलिब्रेट कर लें आज तो कम से कम, है ना। ज्ञान प्राप्ति में समय ना गवाएं, न्यूज चैनल देखना कम कर दें, बंद कर दें तो और भी अच्छा, ठीक है। पहली चीज, कोई भी चीज जो आपके देखे हुए में नहीं समझ में आता। अच्छा एक बात बताइए, कोरोना के बारे में किसको सब कुछ मालूम है दुनिया में? किसी को भी नहीं मालूम, किसी को भी नहीं मालूम। अभी कल मेरे पास में रात में फोन आता है, एक ऐसे बच्चे का जिसको कि मैंने नहलाया। समझते हो? आपने नहलाया किसी बच्चे को, कितना सुंदर एहसास होता है। तो आज वो एक रिश्ते में जुड़ गया मेरे साथ में, पर वो जो छोटा बच्चा दिल में था वो तो मेरे लिए तो वैसे ही है। वो आज तो एक ऐसा रिश्ता हो गया जिसमें कि एक अलग ही व्यवहार होता है, बट मेरे लिए तो वो वैसे ही बच्चा है।
जिसको मैंने नहलाया। कल रात में फोन आता है कि मेरे अंदर कोरोना के सारे सिम्टम आ गए, मैंने डॉक्टर से भी बात कर ली है, उन्होंने बहुत सारी मेडिसिन लिख ली है, मैंने सारी मेडिसिन खरीद ली है, अब मैं क्या करूं? अंग्रेजी भी बोलूं? ओके। सो यस्टरडे आई गॉट अ कॉल फ्रॉम समबडी हु इज वेरी क्लोज टू मी, बिकॉज I used to bathe him. So he is just a child for me. He called me up. I got into this whole thing, corona, and now my fever is high and everything. All the symptoms are of corona. I have consulted my doctor also, and he has given me medicine. I purchased the medicine also. What do I do? I have purchased oxygen also. So what do I do? Because before doing anything, he would always call me. So he said, what do I do? Kya karu main? I said, forget about medicine and oxygen. Bhul jao usko. Kal sham tak. Meri baat maan lo, kal sham tak. Till tomorrow evening, if you don't become fine, then you do whatever you want. कल शाम तक आप जो भी कर लें, मतलब जो मैं बोलूं वो कर लो, उसके बाद जो भी करना करो। He said yes, what to do, क्या करना? Evening में फोन आता है। In the evening call came. I said, don't eat anything cooked. Juices, fruits, coconut water, that's it. Every hour drink one glass of coconut water or juice. And whenever you have to eat, take fruits. Phal khao, uske alawa juice pi, aur kuch mat kar. And one kumbhak, which he already was aware, I said, start doing that. So just an hour before I called him, not an hour before, an hour and a half before, I called him. ए डेढ़ घंटा पहले बात हुआ तो I said, क्या what is your stay? He said, nothing. I said, fever वगैरह? कहते सब ठीक है, I am बिल्कुल 100% fine. वो तो afternoon में ही, I was completely fine. Morning I thought I'll get into some situation, but my fever was not there. I was feeling quite light and okay. But till by afternoon, I am completely fine. Now he is riding approximately, he is driving approximately 600 kilometers tomorrow. Early morning, he'll drive 600 kilometers. So anything that you don't understand, how to take care of that, uska dhyan kaise rakhe? Hai na? Always understand. Always understand. You have a know-how of all these things. Aapke andar inbuilt hai. It is inbuilt in you. It is inbuilt in you. Every kind of know-how to live this life, it is inbuilt in you. Aapke andar inbuilt hai hi. The only thing is you are not looking here. You are looking somewhere else. You are trying to find your health in a book. You are trying to find health in YouTube or on Google, on the internet. And the life is happening here. You are trying to find a solution somewhere else when the life is happening here. It's not going to work. Ye kabhi kaam nahi karne wala. Now, even this witch kumbhak for corona will, it doesn't work like that. Let's get it very clear, little clear. Thoda samajh jaye is baat ko. Aapko malum hai, aapke purvaj jo the, they would just go somewhere and if they don't feel fine, they will come out from that place or they will not eat anything there.
आपको मालूम है चीज, दिस इज एंड इट बिकेम अ रिचुअल ऑल्सो. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द रिचुअल, आई एम टॉकिंग अबाउट द एग्जैक्ट प्रोसेस. इफ यू गो समवेयर, आप किसी भी जगह पे जाते हैं, आपको अच्छा या खराब फील होता है कि नहीं होता? यू कैन सी द शिफ्ट इन योर सेंसिबिलिटी और योर फीलिंग, द वे यू फील दैट प्लेस. क्या आप जगह को अनुभव करते हैं? डू यू एक्सपीरियंस प्लेसेस? बट यू डोंट गिव पे अटेंशन टू दैट जोन और दैट एरिया ऑफ परसेप्शन. आप उस तरफ ध्यान नहीं देते. So, you know, people would go to some place and if they don't feel fine there, either they will move out of that place or they will not consume anything. कुछ खाएंगे नहीं उस जगह से. तो एक पक्ष, एक वन डायमेंशन ऑफ लाइफ इज योर कंफर्टेबिलिटी इन अ पर्टिकुलर जोन. एक एरिया में आपकी कंफर्टेबिलिटी कैसी है ये आप जानते हैं. यू नो दिस, आप जानते हैं इसको. नाउ दिस इज नॉट डिस्क्रिमिनेशन. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट डिस्क्रिमिनेशन. छुआछूत की बात नहीं कर रहा. कोरोना में भी तो छुआछूत कर रहे हो ना सारे के सारे. कितनी गलत बात है. इन 21st century, in 21st century you are doing this. Now ye theek hai, lekin pehle kabhi kuch acharan theek se kar rahe the, nahi wo galat hai. So there is a word called pavitra, there is a word called word pavitra. What does pavitra mean? अंग्रेजों ने क्या सिखाया आपको पवित्र का मतलब? क्या सिखाया आपको मतलब? आप क्या समझते हैं पवित्र का मतलब क्या होता है? टाइप डाउन. प्योर, व्हाट डज प्योर मीन? प्योर का कोई क्या मतलब है? प्योर मतलब पानी, प्योर वाटर. व्हाट डज प्योर मीन? प्योर मीन्स व्हाट? व्हाट डज सेक्रेड मीन? वही तो मैं पूछ रहा हूं. What does sacred mean? What does empty mean? इसका मतलब क्या है? आप जानते नहीं है कुछ भी. उसके बाद भी you are making ideas about words. You don't know things, but you are making ideas about everything. Science is more, has become more religion than religion. You don't even know your carbohydrate, fat, protein. कुछ नहीं जानते, but you are living life on those words which you don't know. होली, होली क्या होता है? होली तो हम खेलते हैं रंगों के साथ में. What does होली mean? होली का मतलब क्या हुआ? Tell me the meaning of all these things. What is soul? Have you seen soul? Now let's not talk about anything which we have not seen. Man ki shuddhi, ye sab bhi firangiyon ne samjhaya hai aapko. You don't know this culture. You are alien to our culture, our own culture. You are alien. Dharma, now dharma doesn't mean, you don't know what is dharma. You have become alien to our own culture. तो मैं आपको बताता हूं, मैं आपको बता रहा हूं. आत्मा, नाउ यू हैवंट सीन आत्मा, यू डोंट नो व्हाट इज आत्मा. लेट्स नॉट टॉक अबाउट समथिंग विच वी डोंट नो. सपोज कीजिए, लेट्स अंडरस्टैंड इट इन अ वेरी सिंपलिस्टिक वे. आप जानते हैं, यू नो दिस. ओनली थिंग इज योर एजुकेशन हैज डिस्टॉर्टेड यू. आपकी पढ़ाई लिखाई ने आपको बर्बाद करके छोड़ दिया. सो यू नो दिस एज अ ह्यूमन बीइंग, यू नो दिस, आप जानते ही हैं इसको. व्हाट इज सेक्रेड? आई एम आस्किंग, व्हाट डज दिस होली सेक्रेड, व्हाट डज इट मीन? इसका मतलब क्या होता?
तो मैं आपको बताता हूं, हाँ, लेट मी रीडिफाइन इट, दोबारा से आपको डिफाइन करने की जरूरत है. सो आई हैव बीन टॉकिंग अबाउट लाइफ क्रिएटिंग इकोसिस्टम, जीवन निर्माण की व्यवस्था. ये मैं शब्द का इस्तेमाल करता हूं ना बहुत, लाइफ क्रिएटिंग इकोसिस्टम. इफ यू हैव सीन माय रीसेंट वेबिनार, आई टॉक अबाउट दिस लाइफ क्रिएटिंग इकोसिस्टम एंड 84 फैक्टर्स विच आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स इन दिस लाइफ क्रिएटिंग इकोसिस्टम. इस जीवन निर्माण की जो व्यवस्था होती है उसमें 84 आयाम है, मगर उन 84 आयाम को जोड़ने का काम कौन करता है, वही मैं आज बता रहा हूं, प्राण करता है. प्राण इंटीग्रेट्स ऑल दीज लाइफ क्रिएटिंग इकोसिस्टम. दैट इज वाई द डायग्नोसिस दैट वी डू, वी कॉल इट प्राण शक्ति डायग्नोसिस. उसको प्राण शक्ति डायग्नोसिस करता है कहते हैं. सो प्राण इंटीग्रेट्स, इट इज एन इंटीग्रेटिंग फैक्टर ऑफ दिस लाइफ क्रिएटिंग इकोसिस्टम. Suppose I take this life creating ecosystem off, will you be able to live even for 1 minute? Not 1 minute, 1 second. You can't live even for 1 second. Ek second bhi nahi jee sakte aap. Right? This life creating ecosystem which is around us, we are actually sucking this life creating ecosystem the way we suck milk from mother's breast. We are sucking this life creating ecosystem every second. Is life creating ecosystem ko malum hai hum kehte kya hai? We call it Ishwara. What do we call it? We call it Ishwara. Ishwara means we are tied up, we are married to this life creating ecosystem. Ishwar kaun? Abhi samajh mein aaya kuch? Who is Ishwara? Jiske upar aap zinda hain, jiski wajah se aap saans, ye life creating ecosystem jo hai, ye Ishwara hai, jiske upar aap पनप गए हैं. यू ग्रो ऑन इट. इफ दिस लाइफ क्रिएटिंग इकोसिस्टम इज नॉट देयर, डू यू थिंक एनी सीड विल स्प्राउट? कोई बीज स्प्राउट करेगा? नहीं करेगा ना, बिकॉज ऑफ द लाइफ क्रिएटिंग इकोसिस्टम. जीवन निर्माण की व्यवस्था है तो उसके ऊपर आप पैदा हो गए. एक पौधा पैदा हो गया, एन एनिमल कम्स अप, बिकम्स अलाइव, अ ट्री ग्रोज अप. ये व्यवस्था अगर आप एक पल को हटा दें, यू विल नॉट एग्जिस्ट. दिस लाइफ क्रिएटिंग इकोसिस्टम इज कॉल्ड ईश्वर. ईश्वर है ना, ईश्वर सुना है आपने, इसको ईश्वर कहते हैं. सो ईश्वर के बहुत सारे फैक्टर्स हैं. यू नो वाटर, पानी. Why water exists on earth? पृथ्वी पे पानी क्यों exist कर रहा है? Because there is a reason for it to exist. एक कारण है इसके exist करने का. उस कारण को हम क्या कहते हैं? We call it वरुणा. वरुण देव का नाम सुना? पवन देव का नाम सुना? वरुण देव का नाम. वरुण is the reason for water, not water. फिरंगियों ने आपको बताया पानी को वरुण कहते हैं. यू कॉल वॉटर वरुण? नो, वरुण इज द रीजन फॉर वॉटर टू एग्जिस्ट ऑन अर्थ. पृथ्वी पे जल के होने के पीछे जो कारण है वो वरुण देव हैं. तो आपके शरीर में पानी कहां से निकलता है? यू यूरिनेट From the genital. वो जल तत्व का स्थान है. In males also sperm come out from that area. तो वो जल तत्व का स्थान है. तो fertility के लिए कौन responsible? जल तत्व responsible है. मगर जल तत्व के लिए कौन responsible? Who is responsible for water? वरुण देव.
and its position is on the pit of your throat. if there are cancer participant, we do Varuni Dharana. But it is not related to your genital, it is related to the pit of your throat. ये बहुत आसान है समझने में, but the way we have made the education system वो confusing है. जो हमारा education system है वो बहुत ही बेकार education system है, उसकी वजह से बीमारियां पैदा हो रही हैं. Because you just go with what you see. You don't even want to go behind it. Why it is happening? How will you come to a solution? तो सूर्य देव कौन है? सन है क्या? नहीं नहीं नहीं, सन नहीं है. सन का कारण है. Why sun exists? And it is there within your body also, because you are also a participant in causing sun. आप भी एक पक्ष है जिसकी वजह से sun exists कर रहा है. और वो मणिपुरक है, सूर्य स्थान है. बिकॉज यू हैव अ मणिपुरक, सन इज एग्जिस्टिंग. इफ आई स्टार्ट ओपनिंग दिस अप, इट विल, ये रात खत्म हो जाएगी. सो लेट्स गो टुवर्ड्स आवर पर्पस. हाँ, सो आज हम बात कर रहे थे द द ओरिजिन ऑफ प्राण. प्राण कब पैदा हुआ, सृष्टि में प्राण कब पैदा हुआ? नए साल के बाद पहली पूर्णिमाशी को. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द वे यू सी थिंग्स, आई एम टॉकिंग अबाउट द सटल एस्पेक्ट ऑफ लाइफ. तो ये आज के दिन प्राण प्रकट होते हैं. इफ दैट prana manifest itself, it will manifest in the form of Hanumana. Now Ramayana is a story, you can see it as a story, but Ramayana is also a road map of life. theek hai, jab tak shakti mooladhar mein nahi atakti tab tak life nahi ho sakti. If shakti doesn't get stuck at mooladhara, life is not possible, life cannot be possible. शक्ति मूलाधार में नहीं अटकती तो लाइफ पॉसिबल नहीं है. और मूलाधार को अगर साउंड के रूप में आप सुने, इफ यू लिसन टू द मूलाधारा, इट विल साउंड लाइक लम. लम एल ए एम, द साउंड ऑफ मूलाधारा इज लम. और सीता कहां पे अटकी जाके? लंका मैनिफेस्टेशन है, मूलाधार का मैनिफेस्टेशन है लंका. वहां पे शक्ति अटकती है और उसको छुड़ाने में कौन सहायक है? हु हेल्प्स हर टू कम आउट फ्रॉम देयर? कौन हेल्प करता है? हनुमान, प्राण. जब आप कुंडलिनी योग करेंगे, मूलाधारा शक्ति इन मूलाधारा, when she looks out into the world, she is called as Maya. जब उनकी दृष्टि बाहर की तरफ में होती है, आपकी दृष्टि अभी कहाँ है? बाहर की तरफ में. Where do you get stuck? Where do you get attached to something outside? कोई इंसान, कोई चीज, कोई वस्तु, उसके साथ में आप अटकते हैं. So this is Maya. You are playing Maya through Maya. वही माया शक्ति जब बाहर देखना छोड़ देती है, अंदर की ओर देखती है, शिव तत्व की तरफ देखती है या राम की तरफ में देखती है. शिव तत्व राम के रूप में उसका उनका उद्गम हो सकता है. जब वो राम की तरफ देखती है या शिव तत्व की तरफ देखती है, तो वो 3.5 चक्र जंप करेगी, तभी उसका उद्धार होगा. इट इज अ चैलेंज फॉर एवरी वन ऑफ अस. इफ यू जंप 3.5 चक्र, then you will start going
towards mukti, moksha, or towards Ram or Shiva, then it is called as Kundalini. तब उसको कुंडलिनी कहते हैं और कुंडलिनी को 3.5 चक्र जंप करना होता है. कितने योजन है वो? 300 योजन है? कितना योजन है? जितना भी है उतना जंप करना होता है. एंड हु कैन जंप दैट? नोबडी कैन जंप दैट एक्सेप्ट प्राण. तो प्राण को ही उठाना कुंडलिनी योग है. हु इज प्राण? Who can jump? Hanumana. Nobody else can jump. Only Hanumana can jump. So who is Hanumana? He is Prana. Prana hi jump leta hai. Jab hum kumbhak kar rahe hain, to hum agar isko spirituality ke liye karein, mukti ke liye karein, so we will do kumbhak in a way where it will take a little jump. So that is what we are going to do today. बट नॉट स्पिरिचुअलिटी. फुल स्पिरिचुअलिटी नहीं चाहिए. पूर्णमासी है, सेलिब्रेशन चाहिए. थोड़ा चाहिए, थोड़ा चाहिए. सो दैट यू बी फ्री ऑफ द अटैचमेंट. उतना चाहिए. इफ यू आर लिटिल फ्री यू कैन एंजॉय. इफ यू आर स्टक अप यू कांट एंजॉय. सो थोड़ा फ्री करना पड़ेगा अपने को, है ना. थोड़ा फ्री करेंगे तो कोरोना का फीवर वैसे ही चला जाएगा. आपको बता दिया हाउ कोरोना फीवर विल गो ऑफ. डोंट ईट एनीथिंग कुक्ड. जूसेस, फ्रूट्स, रॉ थिंग्स, फ्रूट्स, जूसेस, कोकोनट वाटर. डू योर कुंभक एंड दैट्स इट. इन 1.5-2 days, मैक्सिमम 3 days, यू विल बी ऑफ. सो हनुमान किसके साथ में जुड़े हैं? प्राण के साथ में. प्राण को अगर आप फील, यू हैवंट सीन प्राण. You haven't, you don't know what is prana. But do you know aliveness? Do you know aliveness? You know aliveness. आप एक काम कीजिए, अपने बंद घर को छोड़ के किसी जंगल के आसपास, किसी पानी के स्रोत के आसपास चले जाइए. Go to a water reservoir, some lake, some river. Suddenly you will feel more alive. आपको रंग अच्छे दिखाई देंगे, भूख अच्छी लगेगी. यूल योर हंगर विल बी फाइन. योर बावल मूवमेंट विल बी प्रॉपर. यू विल फील मोर अलाइव. इट हैपन्स टू यू एवरी नाउ एंड देन. यू लिसन टू अ म्यूजिक. सम म्यूजिक विल मेक यू, विल डिस्टर्ब यू. देर आर म्यूजिक विच विल मेक यू मोर अलाइव. आप जानते हैं इस बात को. यू डोंट एक्चुअली फोकस हेयर. आप इसका, इस पर ध्यान ही नहीं कर रहे. By taking in some food, you feel more energetic, more light. By taking some other food, you feel more heavy. आप जानते हैं इसको. You don't pay attention. Or what you do? एक experiment बताऊं? करो उसको. Eat whatever you want, and then tense your hand tight. हाथ को टाइट करके देखो एंड सी द डिफरेंस. विथ डिफरेंट काइंड ऑफ फूड यू विल बी एबल टू टेंस डिफरेंटली. कुछ में आपको टेंस करे हो ही नहीं पाएगा. तो खाने के बाद आप टाइट करके देखो हाथ कितना टाइट होता है. इफ इट इज गुड फूड यू विल बी एबल टू टेंस इट वेरी टाइट. इफ इट इज बैड फूड यू विल नॉट बी एबल टू टेंस टाइट. आपको फील होता ही है. यू नो. सो व्हेन यू फील मोर अवेयर, मोर एंथुजियास्टिक, मोर एनर्जेटिक, मोर लाइट, व्हाट एवर दैट सिचुएशन इज, दैट इज कॉल्ड एज पवित्र. अभी की क्या क्या भ्रांतियां पाल रखी थी ना, क्या क्या भ्रांतियां पाल रखे थे. वाई डू यू लाइट अ लैंप एंड पुट सम फ्रूट्स एंड सम प्रसाद
वाटर भी रखते हैं, पवित्र रखते हैं, गंगा जल को पिए, अपने शरीर को टाइट करके देखें, दूसरा पानी पी के टाइट करके देखो, बहुत डिफरेंस नजर आएगा। यू कैन लिव ऑन गंगा जल, यू डोंट नीड फूड, इट हैज सो मच ऑफ प्राण। पवन पुत्र विराजमान है आप ये मत सोचो उसके अंदर ये बैक्टीरिया मारने की क्षमता, ये बकवास है, दिस इज स्टुपिडिटी वी आर गोइंग टुवर्ड्स। आप लाइफ को देख ही नहीं रहे हो। शेरों ने भेड़ को जंगल को राज करने को दे दिया, टेक इट बैक, उन्होंने आपकी दुनिया बर्बाद कर दी, आपका जंगल बर्बाद कर दिया, टेक इट बैक फ्रॉम देम। फिरंगियों से ये हक वापस लेना पड़ेगा। पवित्र का मतलब पता चला, जब हम लाइट लैंप करते हैं, जस्ट बी अराउंड दैट लैंप फॉर सम टाइम एंड सी द स्ट्रेंथ ऑफ योर बॉडी, यू विल बी मोर अलाइव। सो इट क्रिएट्स अ पवित्र जोन। और ऑर्गेनिक ऑयल का, कोई दूसरे ऑयल का जला के देखो, मोमबत्ती जला के देखो, फिर देखो आसपास में, और ऑयल का, तिल का ऑयल, प्योर तिल का ऑयल का लाइट अ लैम्प एंड सी द वी फील अराउंड इट। तो ये आपको मालूम ही है, आप देख ही नहीं रहे, यू आर स्टक इन समथिंग एल्स, समबडी एल्स इज सेइंग समथिंग। आज भी देख रहा हूं सारे के सारे ऐसी ऐसी चीजें इंटरनेट पे डालते हैं, इट्स जस्ट रबिश। Where is divine world? Somewhere up? Stupidity, height of stupidity. It is within you. It's happening alive around us. ये ईश्वर है कहां? आप चूस रहे हो हर मोमेंट उसको. You are sucking ईश्वर to be alive. Where is Hanuman? You are breathing him every moment. What is pavitra? Where there is more prana, it is pavitra. Where you feel more alive, it is pavitra. Where you feel more strength, there is pavitra. Empty bol rahe hain, dheela dheela feel karenge to pavitra ho jayega kya? Come on. किसी से अच्छे से बात कर लो तो पवित्र हो जाता है क्या? ये अच्छे से बात करके कितने इन्होंने दुनिया बर्बाद कर दिया। एटिकेट, यू नो, कपड़े कैसे पहनते हैं, ये कैसे पहनते हैं, वो हमें सिखाते हैं और पीछे कुछ और करते हैं। सो वेर एवर यू फील मोर एनर्जी, यू विल बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम वायरस। क्या इसको इस तरीके से समझने की कोशिश करेंगे? नाउ चेंज योर होल लाइफ अकॉर्डिंग टू दिस कॉन्सेप्ट। आपको वायरस हो ही नहीं सकता। तो न्यूज चैनल देंगे तो कोरोना हो ही जाएगा न्यूज चैनल देखोगे तो हो जाएगा, दिमाग इतना खराब हो जाएगा कि यू विल गेट इनटू कोरोना। वेर एवर यू क्रिएट अ पवित्र स्थान, अपने घर को पवित्र स्थान बना। पवित्र स्थान का मतलब ये नहीं है कि आप बहुत सारी फोटो लगा दो देवी देवता के, नहीं नहीं नहीं, ऐसी जरूरत नहीं है। अगर आपने अलाइव किया, यू नो हाउ टू क्रिएट अलाइवनेस इन अ विग्रह, देन इट इज नथिंग बेटर देन दैट। बट डू यू नो हाउ टू क्रिएट लाइफ? यू एट प्रेजेंट डू नॉट नो हाउ टू क्रिएट लाइफ। जस्ट क्रिएट अ वेरी वेरी पावरफुल सराउंडिंग विथ वॉट, विथ एवरीथिंग दैट यू डू। आप जो करते हैं, कपड़े कैसे पहनने हैं, टाइट ना पहने, अननेचुरल कपड़े ना पहने, अननेचुरल स्टफ, थ्रेड, सिंथेटिक नहीं होना चाहिए, नेचुरल स्टफ का पहने, ऑर्गेनिक कॉटन, सिल्क,
और द लेडीज सिल्क को क्यों भूलते हो, सिल्क को मत भूलो, दैट इज द मोस्ट पावरफुल स्टफ, बहुत स्ट्रेंथ क्रिएट करता है सिल्क। आपको मालूम है यू नो महादेव सिट्स ऑन बाघ छाल, बाघ की छाल पे बैठते हैं वो और लपेट के रखा है कमर में। इफ यू हैव टू क्रिएट द मोस्ट पावरफुल सिचुएशन इट इज अराउंड दैट। इसलिए योगी जो होंगे ना वो ढूंढेंगे कहीं से उनको वो मिल जाए कुछ, वो चीजें ढूंढते हैं, रुद्राक्ष, दे लुक फॉर रुद्राक्ष, हाँ ऐसी चीजें ढूंढते हैं। हमारे कल्चर में डाल दिया, तुलसी डालो, तुलसी लगाओ। आप कहते हो तुलसी कोई एक डिवाइन एंटिटी, अरे बाबा वो ईश्वर है, ईश्वर का एक एस्पेक्ट है, इट विल क्रिएट अ पवित्र जोन फॉर यू, पावरफुल। आप तुलसी की पूजा करने में लगे हुए हैं एंड देन से योर किड्स आस्क, अरे ये क्या कर रहे हो, आपको पता भी नहीं क्या कर रहे हो, फिर वो आपकी बात क्यों मानेंगे। सो आप जो भी चीज जिस चीज के साथ में जुड़ी हुई है ना, दे क्रिएट अ जोन। आप शिव मंदिर में जाते हैं तो जो कुछ चढ़ाते हैं इट क्रिएट्स अ जोन देयर। इफ यू गो टू अ विष्णु स्थाना, आप जो चढ़ाते हैं काली स्थाना, दुर्गा स्थाना, आप जो वहां पे चढ़ाते हैं, दैट क्रिएट्स अ जोन अराउंड दैट एरिया। थ्रू दैट यू कैन एक्सेस अ डायमेंशन ऑफ लाइफ इफ यू ओपन अप योरसेल्फ टुवर्ड्स इट। आपको मालूम है द मोस्ट एडवांस थिंग हैज ऑलरेडी बीन हैपेंड इन इंडिया एंड नाउ गॉट डिस्ट्रॉयड ऑल्सो। आप अपने जेनेटिक्स को कैसे ठीक करेंगे, कैन मॉडर्न साइंस करेक्ट योर जेनेटिक्स, इट इज स्टिल लुकिंग अ वे टू करेक्ट द जेनेटिक्स। जेनेटिक्स को ठीक करने के लिए अभी भी मॉडर्न साइंस ढूंढ रहा है क्या करना है, हमने बहुत पहले कर दिया इसको। Do you know Kuladev, Kuladevi? Do you know Kuladev, Kuladevi? Kuladev, Kuladevi जानते हैं? बहुत सारे लोगों के हनुमान जी कुलदेव होंगे। हनुमान गोसाई कुलदेव हैं। What is Kuladev? अगर आपके जेनेटिक्स की जो एनर्जी है जिसकी वजह से जेनेटिक्स हो रहा है, द एनर्जी बिकॉज ऑफ विच जीन्स गेट्स प्रोड्यूस्ड, जीन्स के प्रोडक्शन की वजह, द रीजन फॉर द प्रोडक्शन ऑफ जीन्स इज कुलदेव एंड कुलदेवी। सो योर लीनेज हैज अ सर्टेन स्टैंडर्ड मैप ऑफ जेनेटिक्स, आपका जो लीनेज है उसका एक स्टैंडर्ड मैप होगा जेनेटिक्स का, दैट स्टैंडर्ड मैप इज योर कुलदेव एंड कुलदेवी। So if you distort your genetics, you just offer yourself to Kuladeva, your genetics will change. It will get revived. Genetic disease को आप इससे ठीक कर सकते हैं. Not only this generation, next gen, 10 generation you can correct. आगे आने वाले. You just offer yourself to Kuladeva. Just be there. Connect with your Kuladeva. And because your Kuladeva is a standard genetic map, आपका induction हो जाएगा, induction, उसकी वजह से आपका genetics change हो जाएगा, standard वापस आ जाएगा वहां पे। Physics में induction theory ना, electricity production के लिए। आपने गुरु धारण किया कोई? आप गुरु के को ऑफर कर दीजिए अपने आप को, यू विल एनी वे रीच टू मुक्ति। इफ यू वॉन्ट सक्सेस, वी हैव क्रिएटेड सच थिंग्स इन इंडिया, इफ यू वॉन्ट सक्सेस गो टू अ सर्टन काइंड ऑफ एनर्जी, इफ यू वॉन्ट
if you want to procreate or conceive, agar paida karna hai, paidaish karni hai, garbh dharan karna chahte hain, nahi ho raha, go to a particular kind of energy. It will change your genetics, but we somehow have lost the whole science of it. Aaj ritual ban ke reh gaya wo. The profoundest of science, aaj ritual ban ke reh gaya. क्योंकि आपने भेड़ को रूल करने दे दिया जंगल को, उसने बर्बाद कर दिया सब कुछ. So if I keep talking, I'll keep talking. थोड़ा रुकना पड़ेगा. पवित्र का मतलब समझ में आ गया. कोरोना से बचना है तो क्या करना है? पवित्रता पैदा कीजिए अपने आसपास. कैसे करना है? इट विल नॉट हैपन इन अ सिंगल डे. व्हाट यू वेयर, व्हाट यू ईट, हाउ यू सिट. अगर आप सीधा बैठे तो कोरोना नहीं होगा, आपको बता रहा हूं मैं. दिस इज ट्रू. इफ यू हैव स्ट्रेंथ इन योर बॉडी, देन ओनली यू विल सिट स्ट्रेट. स्ट्रेंथ लूज कर देंगे तो कोरोना तो आएगा ही. स्ट्रेंथ लूज नहीं करेंगे तो इवन दो यू विल बी near corona people, you will not get corona. दवाई खाना छोड़ दीजिए, पहली बात तो ये. Empower your involuntary aspects. कुंभक के अलावा और कोई तरीका नहीं है उसको empower करने का. There is no way. I am literally telling you. लिख के दे दूं, stamp paper पर लिख के दे देता हूं. There is no other way to empower your involuntary aspects other than कुंभक. बीमारी कौन सी हो रही है? डायबिटीज. क्या वीक हो रहा है? इनवॉलंटरी फंक्शन ना. पैनक्रियास, आप तो कंट्रोल नहीं करते. यू डोंट कंट्रोल पैनक्रियास, यू डोंट कंट्रोल थायराइड, यू डोंट कंट्रोल लिवर, यू डोंट कंट्रोल हार्ट. दीज आर इनवॉलंटरी फंक्शन. सो कुंभक इज अ वे टू कंट्रोल ऑल योर इनवॉलंटरी फंक्शन. एटलीस्ट स्ट्रेंथन इट, उसको कम से कम थोड़ा मजबूती दे सकते हैं. इट विल हैपन फॉर डिफरेंट पीपल. इट विल टेक डिफरेंट टाइम पीरियड. फॉर सम इट विल टेक 3 years. For some, it will take 1.5 years. For some, it will take 6 months. 3 month का तो हमने आपको ट्रिक दिया हुआ है, एक फंसाया हुआ है आपको. वो कम से कम 3 month तो करो. If you feel something happening, you might keep it up. But ideally, not less than 6 months. 6 महीने तो आपको करना ही चाहिए. But why 6 months? Don't you want to change your life? Do it for lifetime. जैसा खाने को रिचुअल बनाए, कुंभक को रिचुअल बना दो ना. So we'll do a process today. No special process for different people because this is the प्राण पक्ष. ये प्राण पक्ष है आज, तो सबके लिए एक ही प्रोसेस. प्राण प्रोसेस.